चलिए, द फाउंडेशन ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन इज द टैलेंटेड एंड हार्ड वर्किंग पीपल हु आर द प्रिंसिपल एसेट ऑफ एनी फर्म। इट इज एन एस्टेब्लिश्ड फैक्ट दैट द ग्रोथ ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन रिक्वायर्स द कंटिन्यूअल इन्फ्यूजन ऑफ क्वालिटी स्टाफ। दस एडिक्वेट स्टाफिंग और द प्रोविजन फॉर अप्रोप्रिएट ह्यूमन रिसोर्स इज एन इसेंशियल रिक्वायरमेंट फॉर एनी ऑर्गेनाइजेशन सक्सेस। इट इज देयरफॉर बिलीव दैट एन ऑर्गेनाइजेशन कैन अचीव इट्स ऑब्जेक्टिव ओनली व्हेन इट हैज द राइट पर्सन इन द राइट पोजिशन। कहता है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का जो फाउंडेशन है वो किस पे डिपेंड करता है? टैलेंटेड और हार्ड वर्किंग पीपल पे ना। और ये क्या होते हैं? किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के प्रिंसिपल एसेट। क्या होते हैं? प्रिंसिपल एसेट होते हैं। कहता है बिलीव दैट एन ऑर्गेनाइजेशन कैन अचीव इट्स ऑब्जेक्टिव ओनली व्हेन इट हैज द राइट पर्सन इन द राइट पोजीशन। कहता है कि कोई भी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सकता है कब? जब उसके पास राइट पोजीशन पर क्या हो? राइट पीपल। क्लियर यहां तक मैं? After planning and selection of the organizational structure, the next step in the management process is to fulfill the various posts provided in the organization. This is termed as the management of staffing function. In the simplest term, staffing is putting people to job. Staffing का मतलब क्या हुआ? Putting people to job. It begins with workforce planning and include different other functions like recruitment, selection, training, development, promotion, compensation and performance, appraisal of workforce. In other words, staffing is that part of the process of management which is concerned with obtaining, utilizing and maintaining a satisfactory and satisfied workforce. Today, staffing may involve any combination of employee including daily wage, consultants and contract employee. Staffing recognizes the importance of every single person employed by an organization as it is the individual worker who is the ultimate performer. कोई दिक्कत यहाँ तक में? यहाँ तक कोई दिक्कत की नहीं को? No sir. चलिए आगे बढ़े। कहता कि स्टाफिंग क्या क्या हो सकता है? कॉम्बिनेशन किस किस का हो सकता है? एम्प्लॉय का, डेली वेजेस का भी हो सकता है, कंसल्टेंट का भी हो सकता है और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भी हो सकता है। कोई दिक्कत यहाँ तक में? स्टाफिंग हैज बीन डिस्क्राइब्ड एज द मैनेजरियल फंक्शन ऑफ फिलिंग एंड कीपिंग फिल द पोजिशन इन द ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर। दिस इज अचीव्ड बाय फर्स्ट ऑफ ऑल आइडेंटिफाइंग रिक्रूटमेंट ऑफ वर्कफोर्स followed by recruitment, selection, placement, promotion, appraisal and development of personnel to fill the roles designed into the organization structure. In a new enterprise, the staffing function follows the planning and organizing function. After deciding what is to be done, how it is to be done and after creation of the organization structure, the management is in a position to know the human resource requirement of the enterprise at different level. Once the number of types of personnel to be selected is determined, management starts with the activities relating to recruiting, selecting and training people to fulfill the requirements of the enterprise. कहता एक बार जब organization में planning हो जाता है तो उस planning के अनुसार जो जो workforce क्या किया गया है, assign किया गया है, उस workforce के हिसाब से क्या क्या आता है, number of types और क्या होता है, यानी जितने पोस्ट बनाए गए उस पोस्ट के अनुसार उनको क्या किया जाता है, उनकी वैकेंसी फुलफिल की जाती है। स्टाफिंग इज अ कंटीन्यूअस फंक्शन बिकॉज न्यू जॉब्स मे बी क्रिएटेड और सम ऑफ द एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय मे लीव द ऑर्गेनाइजेशन। स्टाफिंग क्या है? एक कंटीन्यूअस प्रोसेस है। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि ऑर्गेनाइजेशन में कोई नया जॉब का क्रिएशन भी हो या जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय है यानी पहले से जो एम्प्लॉय है वो क्या कर सकता है, ऑर्गेनाइजेशन को लीव भी कर सकता है। कोई दिक्कत यहां तक में? यहां तक में कोई दिक्कत किन्हीं को? No sir. In any organization, there is a need for people to perform work. The staffing function of management fulfills this requirement and finds the right people for the right job. Basically, staffing fills the position as shown in the organization structure.
since the right people have to be chosen while selecting a person. The human element is very important. Staffing provide the human element or instinct while selecting a person. The attitude, the aptitude, commitment, loyalty are important qualities preserved by the organization. It is also considered to be a specialized area, and the theory of knowledge available on the subject is vast. Research on various aspects of staffing, recruitment, selection, compensation, and incentive, training and development can be utilized for better result. चलिए इम्पोर्टेंस क्या देखते हैं. ह्यूमन रिसोर्स आर द फाउंडेशन ऑफ एनी बिजनेस. द राइट पीपल कैन हेल्प यू टेक द राइट पीपल कैन टेक योर बिजनेस ऑन द टॉप. द रॉन्ग पीपल कैन ब्रेक योर बिजनेस. कहता अगर स्टाफिंग में सही पीपल को हमने चूज किया है तो आपके बिजनेस को क्या ले जा सकता है, टॉप पर ले जा सकता है. और अगर गलत पीपल को चूज किया है तो आपका बिजनेस क्या हो सकता है, बैठ भी सकता है. कोई दिक्कत यहां तक में, यहां तक कोई समस्या? क्या इंपोर्टेंस है स्टाफिंग का? नो सर. क्या स्टाफिंग का इंपोर्टेंस है बताइए तो. राइट पर्सन होगा तो बिजनेस बहुत टॉप पे जाएगा. बिजनेस स्टाफिंग इज द मोस्ट फंडामेंटल एंड क्रिटिकल ड्राइव ऑफ ऑर्गेनाइजेशन परफॉर्मेंस. The staffing function has assumed greater importance these days because of the rapid advancement of technology. यानी कहता है टेक्नोलॉजी जैसे जैसे चेंज हो रही है तो स्टाफिंग का साइज भी क्या हो रहा है, धीरे धीरे बदल रहा है. इंक्रीजिंग साइज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एंड कॉम्प्लिकेटेड बिहेवियर ऑफ ह्यूमन बींग. ह्यूमन रिसोर्स आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट एसेट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. द एबिलिटी ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन टू अचीव इट्स गोल डिपेंड्स अपॉन द क्वालिटी ऑफ इट्स ह्यूमन रिसोर्स. स्टाफिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट मैनेजर फंक्शन. No organization can be successful unless it can fill and keep the various position provided for in the structure with the right kind of people. तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी और टाइम बदल रहा है, डायनामिक हो रहा है, तो स्टाफिंग का भी रोल क्या हो रहा है, डायनामिक हो रहा है. चलिए ऑर्गेनाइजेशन helps in discovering and obtaining competent personnel for various job. Staffing क्या होता है, अलग अलग job के लिए अलग अलग लोग क्या होता है, मिल जाते हैं. Marks for higher performance by putting right person on the right job. अगर सही व्यक्ति को सही काम पर देते हैं तो performance उसका क्या होता है, better होता है. Ensure the continuous survival and growth of the enterprise through the succession planning for managers. यानी अगर सही और employee आते हैं, right employee आते हैं तो organization को survive करने में और ग्रोथ करने में कोई समस्या नहीं होती. हेल्प्स टू इंश्योर ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ द ह्यूमन रिसोर्स बाय अवॉइडिंग ओवरमैनिंग. इट प्रिवेंट्स अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ द पर्सन एंड हाई लेबर कॉस्ट. कहता है कि स्टाफिंग से अगर राइट पर्सन को राइट जॉब मिलता है तो जो वर्क का ओवरलैपिंग है वो भी रुकता है और क्या होता है, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ह्यूमन रिसोर्स का किया जा सकता है. Improves job satisfaction and morale of employee through objective assessment and fair rewarding of their contribution. कहता है कि employee को अगर उसके contribution में rewarding मिलता है तो उसका job satisfaction क्या होता है, पूरा होता है और वो अच्छे से काम करता है. चलिए कोई दिक्कत यहाँ तक में. चलिए तो संध्या थोड़ा इसको पढ़िए तो, staffing as part of human resource. संध्या. हाँ यस सर. It is a function which all managers need to perform. It is a separate and a specialized function, and there are many aspects of human relations to be considered. It is the job of managers to fill positions in their organization and to make sure that they remain occupied with qualified people. Staffing is closely linked to organizing, since after the structure and positions have been decided, people are required in these positions. Subsequently, they need to be trained and motivated to work in harmony with the goals of organization. Thus, staffing is seen as generic function of management.
The staffing function deals with the human element of management. Staffing function को human resource इसलिए कह सकते हैं क्योंकि ये किस element के साथ deal करता है? Human element के साथ deal करता है. क्या? Human resource. इसलिए staffing को अब के नए वाले काम में staffing को क्या कह सकते हैं? Staffing को human resource management के रूप में भी कह सकते हैं. क्यों? क्योंकि staffing किसके साथ deal करता है? मैनेजमेंट के यानी ह्यूमन एलिमेंट के साथ ये क्या करता है? डील करता है. इसलिए अभी नए दौर में स्टाफिंग को क्या कह सकते हैं? ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का एक पार्ट कह सकते हैं. और जनरली बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन आप देखेगा उसमें एचआर होता है, ह्यूमन रिसोर्स. यानी वो क्या करता है? उसका काम ये है क्या करना? उसका काम ही है कि ऑर्गेनाइजेशन में किसका करना? स्टाफिंग को देखना. क्योंकि स्टाफिंग का बहुत सारा एस्पेक्ट हो सकता है. आगे हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं क्या क्या होता है ह्यूमन रिसोर्स में. चलिए देखते हैं ह्यूमन रिसोर्स में क्या क्या होता है. ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट इंक्लूड मेनी स्पेशलाइज एक्टिविटी एंड ड्यूटीज विद द ह्यूमन रिसोर्स पर्सनल मस्ट परफॉर्म. यानी ह्यूमन रिसोर्स के साथ क्या है? बहुत सारे क्या होते हैं? एक्टिविटीज होती है. हम लोग देखते हैं ह्यूमन रिसोर्स के थ्रू क्या क्या होते हैं. पहला तो रिक्रूटमेंट, सर्च फॉर क्वालिफाइड पीपल. सबसे पहले तो रिक्रूटमेंट होता है, क्वालिफाइड पीपल को सर्च किया जाता है. एनालाइजिंग जॉब, कलेक्टिंग इंफॉर्मेशन अबाउट जॉब टू प्रिपेयर जॉब डिस्क्रिप्शन. जॉब डिस्क्रिप्शन दिया जाता है, जॉब का एनालिसिस किया जाता है. डेवलपिंग कंपनसेशन एंड इंसेंटिव प्लान. जॉब के लिए क्या कंपनसेशन मिलेगा और उसके लिए क्या इंसेंटिव प्लान होगा, ये भी ह्यूमन रिसोर्स के थ्रू ही देखा जाता है, एचआर में ही देखा जाता है. ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट ऑफ एम्प्लॉय फॉर इफिशियंट परफॉर्मेंस एंड करियर ग्रोथ. जो ट्रेनिंग और परफॉर्मेंस होता है वो भी किसके द्वारा किया जाता है? ह्यूमन रिसोर्स के द्वारा किया जाता है. मेंटेनिंग लेबर रिलेशन एंड वुमेन एंड विन यूनियन मैनेजमेंट रिलेशन. यानी लेबर के साथ रिलेशन और लेबर के का जो यूनियन है उसके साथ मैनेजमेंट का क्या रिलेशन होगा, ये भी किसको देखना है? ह्यूमन रिसोर्स को देखना है. हैंडलिंग ग्रीवियंस एंड कंप्लेंट्स. जो ऑर्गेनाइजेशन को कोई कंप्लेन वगैरह आएगी उसको भी देखना किसका काम है? ह्यूमन रिसोर्स का काम है. Providing for social security and welfare of employee. Employee का welfare और social security का काम ही कौन देखेगा? ये HR ही देखेगा. Defending the company in lawsuit and avoiding legal complication. अगर organization पर किसी तरह का law suit होता है, किसी तरह का case या file मुकदमा वगैरह होता है, तो इसको कौन देखेगा? Human resource देखेगा. कहता this show that human resource management is a much broader concept and includes a wider amount of activity. इसलिए स्टाफिंग को क्या कह सकते हैं? ह्यूमन रिसोर्स भी कह सकते हैं. चलिए यहाँ तक में किन्हीं को कोई दिक्कत, यहाँ तक में किन्हीं को कोई समस्या? चलिए 2 मार्क्स वाला क्वेश्चन जनरली आप बोलिए. किन्हीं को कुछ पूछ रहा है? चलिए आफिया, आफिया, अंकित. यस सर. चलिए कुछ पूछना है इसमें ह्यूमन रिसोर्स में? नो सर. अंकित. यस सर. कुछ पूछना है अभी क्या? नो सर. रितु. नो सर. चलिए रितु. नो सर. संध्या. नो सर. सैली. नो सर. चलिए शिवम. सुमन. चल तो आगे बढ़े हम लोग अभी टॉपिक देखें क्या स्टाफिंग, और स्टाफिंग को हम लोग किसे अभी रिलेट किए हैं? ह्यूमन रिसोर्स, एच आर एम, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, इसको शॉर्ट में एच आर भी कह सकते हैं. चल आगे हम लोग बढ़ते हैं. रिवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. चलिए ऋषि. क्या ऋषु है? सब लिप्त हो गया वही तो. सैली. चलिए पढ़िए तो थोड़ा इसको. पढ़िए तो रिवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. Human resource management has replaced traditional concept of labor principle of personal management. Human resource management in its present form has evolved a number of significant
interrelated development which dates back to the era of industrial revolution. Emergence of trade union movement led to the need of personal person who could act as an effective link between the owner and worker. Okay. Then the concept of labor human resource. ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में क्या होता है कि ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट को ये क्या किया है, खत्म कर दिया है। और बदलते समय में जैसा इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ, उसके बाद किसी एक ऐसे पर्सन की आवश्यकता पड़ी जो ट्रेड यूनियन और लेबर के बीच क्या कर सके, लिंक का काम कर सके। क्लियर, चलिए आगे बढ़िए। पॉलिसी के थ्रू क्या आया, ये जो लेबर वेलफेयर ऑफिसर का कॉन्सेप्ट था ये इसी के थ्रू, इसी इफेक्टिव लिंक के चलते आया। चलिए, His role was to limited to bare minimum welfare activities of employee. In fact, he was looked down by both worker and owner. Owners, यानी क्या? यानी जो ये जो labor welfare officer होता है, उसका क्या है? उसका जो उसकी जो responsibility है, वो responsibility है कि वो owner की तरफ से भी देखे और labor की तरफ से भी देखे। यानी वो owner और labor के बीच में किसका काम करे? Link का काम करे। चलिए आगे बढ़िए। आगे बढ़िए। With the introduction of family system, the position of person began to be employed under one roof. The job of hiring people for the organization was given to one man, who later on was assigned the responsibility of recruitment, selection, and placement of persons. This led to the emergence of personal officer in the first place and a personal manager. Later on, फैक्ट्री सिस्टम आने के बाद बहुत सारे हजारों लोगों को उस फैक्ट्री में क्या किया गया था, एम्प्लॉयड किया गया था। तो यहाँ पर दो को चीज का आवश्यकता पड़ा है, किसका? पर्सनल ऑफिसर का और पर्सनल मैनेजर का। चलिए आगे बढ़िए। ह्यूमन रिलेशन अप्रोच रिकॉग्नाइज द ह्यूमन फैक्टर एज द मोस्ट इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट ऑफ सक्सेस इन द ऑर्गेनाइजेशन। फास्ट चेंजिंग टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हाउएवर नेसेसिटी न्यू स्किल डेवलपमेंट एंड ट्रेनिंग ऑफ People come to the recognize the valuable resources they can be further developed, increasing the scope of the work next to the replacement of personal manager with human resource management. जैसे जैसे कि एम्प्लॉय का ह्यूमन वैल्यू बढ़ता गया, एम्प्लॉय को एक ह्यूमन एसेट के रूप में रिकॉग्नाइजेशन मिलते गया, तो धीरे धीरे किसकी आवश्यकता पड़ी? ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की, यानी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर की आवश्यकता पड़ी। क्लियर, कोई दिक्कत यहाँ तक में? चल, इट इज इम्पोर्टेंट टू अंडरस्टैंड दैट स्टाफिंग इज बोथ अ फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट जस्ट लाइक प्लानिंग ऑर्गेनाइजिंग डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग एज वेल एज द डिस्टिंक्ट फंक्शनल एरिया ऑफ मैनेजमेंट जस्ट एज मार्केटिंग मैनेजमेंट एंड फाइनेंशियल मैनेजमेंट स्टाफिंग इज देयरफॉर रेफर्ड एज बोथ इज लाइन एज वेल एज ए स्टाफ एक्टिविटी एन एसेंशियल फंक्शन ऑफ द मैनेजर एज वेल एज बी एन एडवाइजरी रोल प्लेड बाय द ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट। अर्थात कि जिस तरह से मैनेजमेंट का और सारा फंक्शन है, उसी तरह से स्टाफिंग में मैनेजमेंट का क्या है? एक फंक्शन है जिसके तहत ह्यूमन रिसोर्स से रिलेटेड सारे डिसीजन को क्या किया जाता है, लिया जाता है। चलिए स्टाफिंग प्रोसेस में हम लोग आगे बढ़ते हैं। स्टाफिंग प्रोसेस चलिए, आफिया है क्या? आफिया, चलिए। यस सर। चलिए, एज यू आर नाउ अवेयर द प्राइम कंसर्न ऑफ द स्टाफिंग फंक्शन इज द मैनेजमेंट प्रोसेस इज द टाइमली फुलफिलमेंट ऑफ द मैन पावर रिक्वायरमेंट्स विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन। दिस रिक्वायरमेंट्स में अराइज स्पेशली एज इन केस ऑफ स्टाफिंग अ न्यू बिजनेस और एक्सपेंडिंग द एग्जिस्टिंग वन और दे में अराइज एज अ मैटर ऑफ नीड फॉर रिप्लेसिंग दोज हु quit, retire or are transferred or promoted from or are fired from the job. Any case, need for the right person for the right job hardly needs an emphasis. But just as the phrase water, water, water everywhere and not a drop to drink. कहता क्या कि इस स्टाफिंग प्रोसेस की आवश्यकता पड़ती है किसी ऑर्गेनाइजेशन में कब?
जब कोई नया और स्टार्टिंग करते हैं किसी नए वेंचर का या उस बिजनेस को क्या करते हैं एक्सपेंड करते हैं या तो एग्जिस्टिंग वन को, तो कहता है यहाँ पर वो मैटर होता है क्या रिप्लेसिंग दोज हु क्विट रिटायर और ट्रांसफर। क्या हो सकता है एम्प्लॉय क्विट भी कर सकता है, रिटायर भी हो सकता है या ट्रांसफर भी हो सकता है और या प्रमोट भी हो सकता है फ्रॉम और आर फील्ड फ्रॉम द जॉब और जॉब से क्या हो सकता है हट भी सकता है। इन एनी केस नीड फॉर द राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब, जब उस तरह का एम्प्लॉय हट जाता है तो उसी पोजिशन पर दूसरे एम्प्लॉय की आवश्यकता पड़ती है। उसी तरह से होता है जैसे कि वाटर वाटर एवरीवेयर एंड नॉट ए ड्रॉप टू ड्रिंक, कहता है कि पानी पानी हर जगह लेकिन पीने का पानी बहुत कम। तो उसी तरह से आदमी तो बहुत सारे हैं, एम्प्लॉय तो बहुत सारे हैं, लेकिन उस राइट पोजीशन पर उस राइट एम्प्लॉय को क्या करना पुट अप करना ही क्या कहलाता है स्टाफिंग कहलाता है। सो कहता है कि द राइट पर्सन इज स्केयर therefore is need to market the job and the organization to the people even in situation where a single job vacancy might attract a few hundred of the applications। yani ek simple job vacancy hogi wo bhi kya ho sakta hai 100 job vacancy ko de sakta hai। kata there is a challenge of selecting the most appropriate one, freshly appointed person might need orientation training to familiar them of the way the things are done in an organization। अगर किसी नए एम्प्लॉय को लेते हैं तो उसको क्या करना पड़ेगा ओरिएंटेशन प्रोग्राम देना पड़ेगा और उसको क्या करना पड़ेगा ट्रेनिंग देना पड़ेगा। चलिए यहाँ पर स्टाफिंग प्रोसेस है, हम लोग स्टार्टिंग स्टाफिंग प्रोसेस को देखते हैं क्या क्या है, एक बार पढ़िए तो आफिया। एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट्स, रिक्रूटमेंट, सिलेक्टिंग फ्रॉम अमंग द एप्लीकेंट्स, Estimating the manpower. You are aware that while designing the organizational structure, we undertake an analysis of the decision and the decision-making level, activities as well as relationship among them, with a view to evolving the horizontal and vertical dimension of the structure. Thus, various job positions are created. Clearly, performance of each job necessary the appointment of a person with a specific set of educational qualification, a skill. Prior experience and so on. Understanding manpower requirement is not merely a matter of knowing how many person we need, but also of what type. कहता है कि estimating the manpower requirement में दो चीज देखना है, क्या ये नहीं देखना है कि how many person we get, but ये देखना है कि what type, इस type के कितने लोगों की आवश्यकता है, इसी को देखना क्या कहलाता है estimating the manpower requirement. Person from background. आवाज नहीं आ रहा है। रुक रुक क्या रहा है? Person from backward communities and person with special abilities such as physically challenged, visually and hearing impaired to assume responsible position to our organization. There is a need to understand and if the need to be to redefine manpower requirement accordingly, can you think why should we encourage such a diversity in? कहता है कि कोई एम्प्लॉय जो फिजिकली डिसेबल्ड हो या फिजिकली किसी तरह के प्रॉब्लम में हो तो उसको क्या कर सकते हैं रीजनेबल पोजिशन पर उसको क्या कर सकते हैं नहीं दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो सिर्फ फिजिकल वर्क के लिए होते हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ मेंटल वर्क के लिए। सुनाई दे रही आवाज क्या? नंबर एंड टाइप्स ऑफ ह्यूमन रिसोर्स नेसेसरी फॉर द परफॉर्मेंस ऑफ वेरियस जॉब एंड अकॉम्प्लिशमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, कोई वर्क फोर्स अगर देंगे या कोई वर्क देंगे उस वर्क के लिए कितने एम्प्लॉय की आवश्यकता पड़ेगी और किस किस के तरह के एम्प्लॉय उसमें चाहिए ये डिफाइन करना किसका काम है मैन पावर का काम है। वर्क फोर्स एनालिसिस वुड रिवील द नंबर एंड टाइप अवेलेबल, इन फैक्ट सच एन एक्सरसाइज वुड रिवील वेदर वी आर
अंडर स्टाफ ओवर स्टाफ एंड ऑप्टिमली स्टाफ कहता है कि ये डिसाइड करेगा कि आप अंडर स्टाफ में है यानी जितने लोगों की आवश्यकता है वो अगर उससे कम है तो अंडर स्टाफ या ओवर स्टाफ्ड में है यानी जितने लोगों की आवश्यकता है उससे ज्यादा स्टाफ मौजूद है या ऑप्टिमली स्टाफ। इट मे बी पॉइंटेड आउट दैट नाइदर ओवर स्टाफिंग नॉर अंडर स्टाफिंग इज अ डिजायरेबल सिचुएशन। कहता है कि किसी वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए कि अंडर स्टाफ और ओवर स्टाफ का सिचुएशन क्या है अच्छा नहीं है। कैन यू थिंक व्हाई? In fact, that exercise would form the basis of the subsequent staffing action. A situation of overstaffing somewhere would necessitate employee removal of transfer elsewhere. यानी अगर over हो जाता है employee तो उसको क्या करना पड़ेगा? Transfer करना पड़ेगा, दूसरे जगह काम देना पड़ेगा। A situation of understaffing would necessitate the starting of the recruitment process. और अगर understaffing में है तो यानी दूसरे जगह से staff की क्या पड़ेगी? आवश्यकता पड़ेगी। It is important to translate the manpower requirement into a specified job description and desirable profile of its occupant. The desirable qualification, experience, personality, characteristics, and so on. This information becomes the base for looking for potential employee. कहता है जब हम organizational structure बनाते हैं, उस organizational structures बनाते समय work का nature और workload को define करते हैं। उस workload को define करने के लिए कितने एम्प्लॉय चाहिए और किस टाइप के एम्प्लॉय चाहिए इसी के बारे में थिंक करना क्या कहलाता है? उसी के बारे में थिंक करना क्या कहलाएगा? एस्टिमेटिंग द मेन पावर रिक्वायरमेंट्स। चलिए यहां तक कोई दिक्कत? तो आज यहां तक रहने देते हैं।